चित्तौड़गढ़ में अति पिछड़ी जाति के गाड़िया लोहारों ने कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन करते हुए गाड़िया लोहारों के छात्रावास को खाली कराने की मांग करी है। गाड़िया लोहार को ये छात्रावास वर्षों पहले दिया गया था, पर पुराने समय से प्रशासन ने इस पर अपना कब्जा किया हुआ है। उनका कहना था कि 35 वर्षों से ये संघर्ष कर रहे हैं। देवनारायण बोर्ड से मंजूर कर छात्रावास शुरू करवाया गया था, पर अभी तक गाड़िया लोहारों को उनका हक पूरी तरह से नहीं दिया गया। बिल्कुल, इसके लिए संघर्ष आज से 35 वर्षों से हम लोग कर रहे हैं। इसमें कई ऑफिस खुले हुए थे। 17 साल से छात्रावास बंद पड़ा हुआ था। देवनारायण बोर्ड से हमने रिक्वेस्ट करके 1 करोड़ रुपया मंजूर करवाया, जो छात्रावास गिरने वाला था, और इसको चालू करवा दिया। और इसमें ही यहाँ का प्रशासन है, जो जमीन जो अंदर की गटाला साहब 7 बीघा पे बाउंड्री करवा के गए थे, उसमें ST का छात्रावास लड़कियों का बनाना था, और हम लोग आए, उसको रुकवाया, और उसका हमने सूचना के आधार से समाज कल्याण से